मूवीज में यूज होने वाले कुछ रेयर साउंड इफेक्ट जिन्हें देखने के बाद आप भी हैरान हो जाएंगे दोस्तों। और लास्ट वाला तो मेरा फेवरेट है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नंबर 3 दोस्तों, जब आयरन मैन अपना कॉस्ट्यूम पहनते हैं तो कुछ इस प्रकार से उसका साउंड इफेक्ट रिकॉर्ड किया जाता है। और कुछ तार वाला बटन उस पे कब लेके आ रहा पूछा। नंबर 2 दोस्तों, कार्टून कैरेक्टर किसी नहीं पसंद होता, बट आप इस वीडियो क्लिप में देख ही सकते हैं कि कैसे साउंड इफेक्ट रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 1 दोस्तों, जब गेम में सेम बबल्स को फोड़ा जाता है तो कैसे उसका साउंड इफेक्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है।